पिछले एक साल से तकरीबन हमने बीस्ट की ट्यूनिंग और ऑयल चेंज नहीं करवाया। ऐसा करने से क्लच बॉक्स में से एक आवाज आ रही थी। क्या चीज ऐसी थी जो क्लच बॉक्स में आवाज पैदा कर रही थी, और ये जेन्युइन डालने के बाद क्या ये हमारा मसला हल हुआ, और इसके अलावा इसकी प्राइस क्या है। जन ऑयल और ट्यूनिंग भी हमने फुल चौकस करके बीस्ट की करवाई। फर्स्ट टाइम हमने बीस्ट की कंप्यूटराइज पेट्रोल सेटिंग भी करवाई। इससे बाइक की फ्यूल एवरेज और परफॉर्मेंस में काफी बेहतरी आती है। एक और छोटा सा मसला हमने टायर्स के हवाले से नोट किया, जो कि इंशाल्लाह हम अगले किसी व्लॉग में सेट करवाएंगे। और तकरीबन एक साल बाद ही इसके नए ब्रेक शू भी डलवाए हमने। डबल इंडिकेटर बटन, एलईडी डीआरएल इंडिकेटर्स भी हमने नए लगवा दिए। ये सब करने के बाद क्या बीस्ट की पावर, पिक और नॉइस का मसला ठीक हुआ, ये आपको इस व्लॉग में इंशाल्लाह पता चलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, वेलकम बैक विद न्यू व्लॉग वीडियो। तो भाई लोगों, कैसे हो आप सब? एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हैं यार। पिछले व्लॉग्स में मैंने आपको बताया था कि बीस्ट की ट्यूनिंग करवाए हुए तकरीबन अरसा हो चुके हैं। तकरीबन भाई साहब कोई 1-2 महीने नहीं, 3 महीने नहीं, साल तकरीबन हो चुके हैं। तो अब इतना लंबा टाइम हमने ट्यूनिंग क्यों नहीं करवाई, वो भी आपको चलो आगे चल के पता चलेगा। और ये भी आपको बताऊंगा कि अगर इतना अरसा आप ट्यूनिंग नहीं करवाते, ऑयल चेंज नहीं करवाते, तो बाइक की परफॉर्मेंस पे क्या असर पड़ता है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। 1-2 चीज़ें मैंने और नोट की हैं जो कि ज़रूरी हैं, उनके बारे में आपको बताना। वो पहले मैं खुद कंफर्म करूंगा, फिर आपको बताऊंगा कि क्या वाकई में वो मसला था या नहीं। इंशाल्लाह वो भी सेट करवाएंगे। उसके अलावा इंडिकेटर्स भी हैं जो कि चेंज करवाने हैं, फुल चौकस तरह के लगवाएंगे, जैसे पहले हमारे आरजीबी इंडिकेटर्स लगे हुए थे। और 1-2 चीज़ें हैं वो साथ साथ आपको आगे मैं बताऊंगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया यहाँ पे तो यार चैनल लाजमी सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक कमेंट भी किया करें। बाकी बीस की लुक ज़रा उस्ताद जी आप चेक करें। उसके बाद जाते हैं मैकेनिक भाई के पास, फिर जाके सारे मामलात आपको आस्ता आस्ता एक एक करके बताएंगे। और तकरीबन इस 1 साल के अरसे में हमने 20 को फुल भाई साहब मंड के रखे, और माशाल्लाह से इसकी परफॉर्मेंस अभी तक बहुत ही बेस्ट रही है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं ऐसी जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, वो आपको अभी थोड़ी देर तक इंशाल्लाह पता लग जानी है। उस्ताद जी ये रही आपके सामने बीस्ट की लुक। अभी काफ़ी ज़्यादा इसके टायर्स गंदे हुए थे, मैंने हल्का हल्का पानी इन पे लगाया ताकि थोड़ी मतलब कि धूल मिट्टी इनसे उतर जाए, बारिश क्योंकि हुई थी। और मैं आपको बता देता हूँ कि आज हमने एक तो मैंने बताया ट्यूनिंग करनी है, इसका ऑयल चेंज करना है। उसके अलावा एक और मसला है जो मैं आगे चल के आपको बताऊँगा। अभी मुझे उस चीज़ पे थोड़ा शक है, मैं पहले कंफर्म करवाऊँगा मैकेनिक के पास जाके कि क्या वो यही चीज़ मसला कर रही है। अगर वही हुई तो आगे चल के वो भी आपको पता चल जाएगी। उसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके इंडिकेटर्स आप देखें, ये तकरीबन काफ़ी वक्त हो चुके हैं हमने लगाए हैं, और काफ़ी अच्छा माशाल्लाह ये चले हैं। अभी ये तकरीबन फ्यूज़ हो चुके हैं या जल चुके हैं, जो भी हुए, पर इन्होंने अपना जो है ना काम पूरा किया उस्ताद जी। तो इनकी जगह हम दूसरे इंडिकेटर्स लगाएंगे फुल टू फुल इसी तरह के। और इसके अलावा जो इसके ब्रेक शू हैं वो भी चेंज करेंगे। इंडिकेटर ब्रेक शू अभी मेरे पास पड़े हैं, वो तो संग में चेक करवा देना। इंडिकेटर उस्ताद जी चेक करो तो फुल चौकस क्वालिटी में हम बीस्ट के लिए हमने रखे हुए थे पहले के। ये तकरीबन वैसे ही हैं, आरजीबी हैं। रनिंग इंडिकेटर इनका येलो होगा। उसके अलावा फुल परफेक्ट ब्रेक शू इसके लिए हम लेके आए हैं ताकि इसकी ब्रेकिंग सिस्टम जो है ना वो भी परफेक्ट रहे। अब तकरीबन साल हो चुके हैं इसकी ट्यूनिंग का, या 11 महीने हो चुके हैं कि ये काम हमने करवाया है। ब्रेक शू भी तकरीबन इतने टाइम पहले ही हमने चेंज करवाए हैं। काफ़ी माशाल्लाह तगड़े चले हैं ब्रेक शू भी इसके। उसके अलावा 1-2 चीज़ें हैं, हैंडल में से मुझे टक टक की आवाज़ आ रही थी, वो भी उस्ताद जी इंशाल्लाह पता करवाते हैं कि क्या चक्कर है। इसकी गोलियों का चक्कर है, ग्रीस का चक्कर है, वो भी सेट करवाते हैं। बाकी जो उस्ताद जी छोटे छोटे मामलात हैं इतने वो आगे चल के तो संग में दस्तां, जैसे कि ब्रेक लाइट का बल्ब, और इसके अलावा जो सलेंसर पतरी है ये सोचेंगे चेंज करें या ना चेंज करें, उतारें या ना करें। सलेंसर इसका मैंने चेंज करवाना था, लेकिन यार मैंने आपको पिछली वीडियो में कहा है कि सामान इसका ऑलरेडी इतना पड़ा है कि अभी दिल नहीं करता कि दोबारा से उतारें फिर चेंज करें। तो देखेंगे, थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन भी करेंगे। और दूसरी जिस तरह पहली वीडियो बनाई थी जिसमें आपको चीज़ों का रिव्यू वगैरह दिया था, प्राइस वगैरह बताई थी, अगर आपने लेनी हुई तो वो भी वीडियोज़ इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि डालें अपने चैनल पर। अच्छा जी, अभी बीस्ट को स्टार्ट किया है तो बस निकलते हैं, फिर इंशाल्लाह हरीपुर जाते हैं। तो फिर आगे जाके अगले मामलात आपको इंशाल्लाह बताते हैं। ग्लव्स वगैरह पहनते हैं और निकलते हैं भाई साहब। चीज़ आपको बता दूं कि इतने लंबे अरसे बाद ट्यूनिंग और ऑयल चेंज करवा रहा हूँ। पहले नहीं करवाया वो इसलिए क्योंकि एक तो व्लॉग्स आ नहीं रहे थे। पहले मैं व्लॉग्स डाल रहा था तकरीबन हफ्ते बाद, 2 हफ्ते बाद, तो तकरीबन 2-2.5 महीने के बाद मैं ट्यूनिंग ऑयल चेंज पक्का करवाता था। ज़्यादातर बीच में खड़ी भी रहती रही हो और हम सही चलाती भी रहे, मंडते भी रहे, ऐसी बात नहीं है। फिर भी माशाल्लाह इसने बेहतरीन साथ दिया। और दूसरी चीज़ ये, आप ऐसा हरगिज़ ना करें। 25 एक अच्छी खासी पावर वाली मशीन है, इसमें कोई शक नहीं। दूसरी चीज़ ये कि आपके पास जो भी बाइक है उसकी मेंटेनेंस केयर लाजमी टाइम पर करें। तो अभी जो है ना शॉप पे पहुंचे हैं हरीपुर शानी उस्ताद के पास, और बाइक उन्हें चेक करवाइए। कह रहे हैं कि थोड़ी बाइक डिस्टर्ब हुई है, तो चेक करते हैं इंशाल्लाह। उसे ऑयल चेंज भी करेंगे, ट्यूनिंग भी करेंगे। उसके अलावा थोड़ी सी नॉइस की आवाज़ आ रही थी पहले दूसरे गियर में, जैसे ही थोड़ी बाइक फ्लो पकड़ती थी तो आवाज़ आती थी।
वो इंशाल्लाह सेट करवाते हैं। सबसे पहले तो शानी उस्ताद ने बाइक का एक राउंड लिया, उसके बाद मैंने सारे मामलात इन्हें बताए कि क्या क्या मसले आ रहे हैं। बाइक लिफ्ट पे लगा दिए, सलेंसर वगैरह इसका उतार दिए, कार्बोरेटर अभी शानी उस्ताद जो हैं लगे हुए हैं साफ़ कर रहे हैं। और इसके बाद इसका क्लच बॉक्स खुलेगा, जो मैंने आवाज़ के बारे में आपको बताया वो चेक करेंगे। यहाँ पे एक गरारी होती है, अगर वो ठीक हुई तो उसको कल्टी करके दूसरी साइड से डालेंगे, अगर ना सही हुई तो नई जेन्युइन हम लेके आएंगे। टैपर्ड वगैरह अभी उस्ताद जी सेट कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह पिक वगैरह इसकी वो भी सेट हो जाएगी इंशाल्लाह। काफ़ी मतलब कि डबल सवारी बिठाएं तो अंडर पावर लग रहा था, तो वो भी सेटिंग इंशाल्लाह भी कर रहे हैं। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. शानी उस्ताद ने इसकी क्लच प्लेट्स वगैरह हाउसिंग वगैरह निकाल दी हैं। इसकी जो गरारी मसला कर रही थी ये मैंने आपको बताया, इधर एक गरारी होती है, अब अभी आपको दिखा भी देता हूँ। अब इसका ये था कि यार जैसे ही बाइक दूसरे तीसरे गियर में जाती तो स्टार्टिंग में इसकी आवाज़ आती थी। ये गरारी इंशाल्लाह भी चेंज करेंगे, जेन्युइन डालेंगे। काफ़ी गर्म हुई है अभी, आपको दिखा देता हूँ, ये चेक करेंगे। ये गरारी जो है ना अब नहीं डालेंगे, जेन्युइन। ये डालने के बाद इसकी इंशाल्लाह जो नॉइज़ थी थोड़ी बहुत वो ख़त्म हो जाएगी। अब ये इसकी क्लच प्लेट्स जो हैं बिल्कुल जेन्युइन है, हाउसिंग वगैरह, तो ये शानी उस्ताद कह रहे हैं अभी सही हैं। ये जो है बिल्कुल माशाल्लाह परफेक्ट है, बाकी गरारी चेंज हो जाएगी। टायर जो है हाफिज़ ने अभी खोले और ब्रेक शू जो है ना अभी नए डाल रहे हैं, ये परफेक्ट वाले जो आपको दिखाए थे ब्रेक शू हमारे नए डाल जाएंगे। उसके अलावा बक्से की गरारी जो है वो भी मैं नहीं लेके आया हूँ। अच्छा जी, ये अभी जो है जेन्युइन गरारी लेके आए हैं बक्से की, ये आप चेक कर लें। इसकी प्राइस मेरा सामने ऊपर लिखी होगी, तकरीबन 810 की ये आई है। तो ये भाई साहब अभी इंशाल्लाह डालेंगे तो हो सकता है हमारा जो मसला है आवाज़ वाला वो इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा। ये यहाँ पे लगती है हाउसिंग वगैरह, मैंने पुरानी गरारी इसकी आपको चेक करवाई है, ये पड़ी हुई है। तो ये फर्स्ट टाइम इसकी चेंज हो रही है, इससे पहले ये चेंज नहीं हुई। और जेन्युइन लगा रहे हैं, दूसरी जो आती हैं कोशिश करें कि आप जेन्युइन ही लगाएं ताकि बाद में आपको इस तरह का कोई मसला ना मिले। ब्रेक शू वगैरह हाफिज़ ने अभी डाल दिए हैं नए, और फ्रंट टायर की जो है अलाइनमेंट वगैरह वो भी चेक करेंगे। अगर मसला है रिम वगैरह टेढ़े हुए तो वो बाद में इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि अलाइनमेंट करवाएंगे, सेट करवा देंगे। बिल्कुल अंदर हो गई है अच्छा, ते इन्हें जाइए भी बाहर आ गई। सही। फर्क है। अच्छा जी, व्हील की अलाइनमेंट अभी फजान भाई चेक कर रहे थे, कह रहे हैं कि ये आप देखें सही टायर जो है ना, टायर की लाइन सही बैठी नहीं है, तो इस वजह से थोड़ा बहुत इसमें फ़र्क आ रहा है। और अगले टायर में भी इसी तरह है। टायर की फिटिंग में इस व्लॉग में तो नहीं करवा सका, लेकिन अगले किसी व्लॉग में सेट करवाएंगे। और ये अगर सेट ना हो तो इनसे क्या मसला आता है वो भी अगले व्लॉग में आपको बताऊंगा। इंजन ऑयल भी अभी डालना स्टार्ट कर दिए। इसके अलावा ट्यूनिंग वाला काम जो था, क्लच बॉक्स वाला जो काम था वो अल्हम्दुलिल्लाह सारा हो चुके हैं। बाकी इंडिकेटर्स वाला काम रह गया, वो भी साथ साथ करते हैं, आपको दिखाते हैं। इंडिकेटर जो में आ गया। अच्छा जी, इंडिकेटर आप चेक करें, रनिंग इंडिकेटर येलो है, दरमियान में इस तरह रेड होगा। और इसके अलावा एक और फंक्शन वाइट DRL भी इसका है, तो ये भी काफ़ी मजे का है। चलो, बाकी बल्ब जो है ना मेरे पास, ये अभी मैं नया लेके आया था, फैज़ान भाई ने चेक किए। इसकी बैक लाइट में जो पुराना लगा हुआ था वो भी प्रॉपर वर्क कर रहे, तो वही अभी इंशाल्लाह फैज़ान भाई लगा के देंगे। इंडिकेटर्स अभी साथ लगा दिए हैं, वायरिंग वगैरह थोड़ी एडजस्ट हुई है। बाकी डबल इंडिकेटर का बटन लगाना है। फैज़ान भाई ने अभी जो है ना इसका बैक लाइट का होल्डर जो है वो निकाला है, ख़राब था। बाकी जो बल्ब है मैंने आपको बताया ठीक है, बल्ब लगा दिए, तो इंशाल्लाह लाइट फिट करते हैं बैक वाली, वो फिर आपको चेक करवाता हूँ मल्टी कलर वाला इसका। उसके बाद जो है डबल इंडिकेटर का कुछ करते हैं। अच्छा जी, तो अभी ब्रेक के साथ हमने जो है ना ये सेटिंग की है कि दोनों इंडिकेटर चलेंगे, DRL चलेगा, दरमियान वाली इसकी लाइट चलेगी, और ब्रेक का जो फ्लैशर इसके साथ होगा। उसके अलावा ये फंक्शन इसका जो है ना लाइट का, ये हमने इन लाइट्स के साथ किया है, जो नीचे ब्लूटूथ वाली लगी हुई है ना, इस बटन के साथ कर दिया। वाला जो बटन है वो हमने लगा दिए यहाँ पे, ठीक है, बल्कि लगा हुआ था लेकिन पुराना, इसके साथ वायरिंग वगैरह लगाई है। अभी जैसे ही ये ऑन करेंगे
तो इंडिकेटर चलाएंगे, हमारे डबल इंडिकेटर जो है ना ऑन हो जाएंगे, फ्रंट वाले भी दोनों। तकरीबन इसका सारा काम अभी हो चुका है, ट्यूनिंग वाला, ऑयल चेंज वाला, डबल इंडिकेटर लगा दी। अभी फैज़ान भाई इसका पेट्रोल एडजस्ट करेंगे कंप्यूटराइज, और इससे इंशाल्लाह इसकी परफॉर्मेंस जो है, इसकी पेट्रोल एवरेज जो है काफ़ी बेहतर हो जाएगी। अभी चेक करते हैं, फिर आपको भी दिखाते हैं। मैं टिकटॉक के लिए वीडियो बनाऊंगा तो वो मैं साथ में लगाऊंगा। इस चीज़ के बारे में मैं थोड़ा बहुत आपको बता देता हूँ जो मुझे फैज़ान भाई से इस चीज़ के बारे में पता चला। राइज पेट्रोल एडजस्टमेंट कुछ इस तरह से की जाती है इस गैजेट से। ये आपकी बाइक की आरपीएम को डिटेक्ट करेगा प्लग वायर से, जहां से करंट पास हो रहा होता है। इसके साथ ही मिक्सचर स्क्रू की मदद से आरपीएम को तकरीबन 2000 तक बढ़ाया जाता है जब तक ये स्टेबल नहीं हो जाते। और जैसे ही मिक्सचर स्क्रू से आरपीएम वापस होना स्टार्ट होते हैं तो ये मिक्सचर स्क्रू को वहीं पे छोड़ देते हैं। इसके बाद इसी तरह बाइक की रेस्ट को कम किया जाता है। मैं इनके टिकटॉक वाले अकाउंट की पिक्चर यहाँ पे लगा दूंगा, आप वहाँ पे जाके इस तरह की डिटेल वीडियोस भी देख सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यार, कल बीस्ट का मैंने सारा काम करवा दिया था जो जो ज़रूरी था। इसकी ट्यूनिंग करवाई, ऑयल चेंज करवाया, इंडिकेटर्स लगवाए, और जो एक और इंजन में थोड़ा सा वो नॉइस की आवाज़ मुझे आ रही थी वो इसकी मैंने ख़त्म करवाई। अब मैं आपको यहाँ पे ये बताऊँगा कि 1 साल बाद ट्यूनिंग करवाई है, ऑयल चेंज करवाया है, इस दौरान मुझे क्या क्या मसले पेश आए या क्या चीज़ें मैंने नोटिस की जो कि अगर आपकी बाइक में हो तो आप भी उन्हें पहले ठीक करवा सकते हैं। अब मैंने इतना लंबा अरसा इसलिए छोड़ दिया कि यार मेरा यूजेज बहुत कम था बाइक का, ठीक है। मैं अगर हफ्ते में ये समझ लें 2 से 3 दिन इसे चलाता था, बाकी ये खड़ी रहती थी। चलें इस चीज़ को छोड़ें, मेन चीज़ ये है कि ट्यूनिंग करवाने से पहले ना तो कभी बाइक ने मिसिंग की, ना ही इसमें ऐसा कोई मसला आया कि स्टार्टिंग में इशू आ रहा है या चलाने में कहीं पे बाइक रुक गई है या मिसिंग कर रही है, इस तरह के कुछ भी इसमें मसला नहीं हुआ। ना ही कभी बैटरी डेड हुई, अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह के मसले मसाइल नहीं आए। लेकिन एक चीज़ जो इसमें मैंने नोटिस की थी जो कि मुझे बहुत बुरी लग रही थी, पिछले तकरीबन 4-5-6 महीने आप कह लें मैंने ज़्यादा इस चीज़ को नोटिस किया, वो ये थी बाइक स्टार्टिंग में तो कभी इशू इसने नहीं लिया। स्टार्ट करने के बाद जैसे ही चलाते थे, जाहिर सी बात है पहला गियर डालते, दूसरा डालते, जो 20 से 40 के अराउंड स्पीड होती थी ना, उसमें एक आवाज़ आती थी शुरू में, गूं गूं गूं, इस तरह जैसे कुछ चीज़ अंदर नॉइस पैदा कर रही है, आवाज़ पैदा कर रही है इंजन में। तो आपके सामने ये इसका बॉक्स है, ये वाला क्लच बक्से का ये जो खुला है, यहाँ पे एक गरारी थी छोटी सी, वो डलवाई है, जेन्युइन डलवाई है अल्हम्दुलिल्लाह। अब यार इसमें वो मसला नहीं आ रहा जो मैं पहले नोटिस कर रहा था। वो आवाज़ अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन बिल्कुल ख़त्म हो गई है। जो इसकी अपनी आवाज़ थी अब वही है इंजन की। अब वैसे मैं यहाँ पे आपको वीडियो में चेक करवाता, लेकिन मैंने चेक की है वीडियो में वो चीज़ नोटिस नहीं आ रही थी पहले भी, और अभी तो मतलब कि बिल्कुल इंजन उस तरह एकदम परफेक्ट हो चुका है। इसकी पिक भी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह पहले से कई गुना बेहतर हो चुकी है। अच्छा, दूसरी चीज़, चलाने में मुझे सिंगल सवारी में कभी मसला नहीं आया, लेकिन कभी कभार डबल सवारी बैठते या 3 बंदे बैठते तो कहीं कहीं पे, मतलब कि हर जगह पे नहीं, कहीं कहीं पे इसकी पिक में या इसकी जो परफॉर्मेंस है, मतलब कि इसकी जो ऐसे जिस हिसाब से उठना चाहिए बाइक को, उस हिसाब से ये वहाँ पे मुझे कभी कभार ये बाइक अंडर पावर फील हुआ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब भी वो मसला है ही नहीं भाई साहब। जैसे ही वो ट्यूनिंग करवाई, ऑयल चेंज करवाए, टैपेड वायरस के सेट हुए, गरारी हमने जेन्युइन डाली तो यार एकदम बिल्कुल चौकस हो गए। आज के व्लॉग में जो मेन चीज़ें थी वो हमने कवर कर ली हैं। बाकी इंडिकेटर्स की लोग डबल इंडिकेटर वाला फंक्शन, उनके बारे में अगली किसी वीडियो में मैं आपको थोड़ी बहुत डिटेल दे दूंगा। पसंद आए तो लाइक कमेंट लाजमी करें, और टिकटॉक पे हमारे अकाउंट्स भी लाजमी फॉलो करें, वहाँ पे भी वीडियोस आती रहती हैं। अगर आपको मॉडिफिकेशन स्पेयर पार्ट्स की कोई भी चीज़ चाहिए हो तो हमारे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप वाला नंबर है, उधर भी आप रब्ता कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।